देखिए, आज हम एक इंटरेस्टिंग एक्टिविटी करने जा रहे हैं जिससे बच्चों की आइज एंड हैंड कोऑर्डिनेशन बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट द एक्टिविटी। हमारे पास जो स्नैक्स है उन्हें हमें इस स्ट्रॉ के अंदर डालना है। चलिए, वेरी गुड। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको हमारी आज की एक्टिविटी पसंद आई। आप अपने बच्चों से ये करवाएं और उनका कंसंट्रेशन भी बढ़ा सकते हैं। सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड लाइक आवर वीडियो। थैंक यू।